हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। मैं नाजिम सैफी आपका स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज की मेरी रेसिपी है चिकन चीज़ बर्गर। इसको बनाना इसको बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनता है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो बनाने के लिए जो भी हमें चाहिए वो हमारे पास सब कुछ मौजूद है। चलिए एक बार देख लेते हैं उसको किस तरह बनाते हैं और कैसे कैसे बनता है। आप मेरे साथ बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। एक एक स्टेप फॉलो कीजिएगा, आपको सब समझ आ जाएगा किस तरह से बनाया है मैंने। चलिए देखते हैं। उसके लिए मैंने एक जार लिया है। जार के अंदर डालेंगे अपना बोनलेस चिकन। ये वही जार है जिसके अंदर मैंने ब्रेड क्रम्स को तैयार किया था। चिकन डल जाएगा, उसके बाद में इसके अंदर कुटी हुई ब्लैक पेपर डालेंगे, कुटा हुआ सूखा हुआ अदरक डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे आधा चम्मच के करीब, 1/4 के करीब इसके अंदर नमक ऐड करेंगे, 3 से 4 लहसुन की कलियां ऐड करेंगे, एक छोटा मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज लेंगे, 3 से 4 इसके अंदर डालेंगे हम हरी मिर्च और इसका एक बेहतरीन सा कीमा तैयार करेंगे और उसकी फिर पेटी तैयार करेंगे जो बर्गर के अंदर हम चिकन को जार के अंदर मसालों के साथ में डाल दिया है और इसका एक बहुत ही अच्छा सा कीमा तैयार करेंगे जिसकी पेटी बनाएंगे और बर्गर के अंदर इस्तेमाल करेंगे। एक मीडियम साइज की प्याज ली है, इसके गोल छल्ले काटने हैं जो बर्गर के अंदर में डालेंगे। 1 से 2 अंडे लिए हैं, अंडों को फोड़ेंगे, एक प्लेट में करेंगे, इनको अच्छे से फेंटना होगा। एक कीमा हमारा बनकर तैयार है। हाथों को ग्रीस करेंगे और थोड़ा सा कीमा लेंगे और इसकी एक बेहतरीन सी पेटी तैयार करेंगे, ना ज़्यादा बड़ी हो ना ज़्यादा छोटी। इसको पहले डिप करेंगे अंडे के अंदर और दूसरे हाथ से इसको जो हमने ब्रेड क्रम्स तैयार किए हैं उसके अंदर डालेंगे। ध्यान रहे हाथ के दूसरा इस्तेमाल करना है, क्योंकि जिस हाथ का इस्तेमाल हमने अंडे में किया है अगर उसमें करेंगे तो ये हमारा ब्रेड क्रम्स गीला हो जाएगा और दोबारा से उसी प्रोसेस को अप्लाई करेंगे। पहले अंडे के अंदर डिप करेंगे, उसके बाद ब्रेड क्रम्स में डिप करेंगे और निकाल। थोड़ी सी हमने एक गोभी ली है, गोभी को बारीक बारीक चॉप करेंगे। ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काटने के बाद में एक बाउल लेंगे, उसके अंदर डालेंगे बहुत सारी मेयोनीज़। मेयोनीज़ आप जितना चाहे उतना डाल सकते हैं। मेयोनीज़ के अंदर जो डालना है, इसके अंदर दूसरा जो इंग्रेडिएंट होगा वो होगा हमारा टमाटो केचप। बराबर भाग में हमने दोनों को लिया है। इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और इसको एक चम्मच की मदद से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे ही ये मिक्स होगी, इसके अंदर जो हमने गोभी कटी हुई रखी है उसको डालेंगे और उसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसको अपने बन पर इस्तेमाल। मेयोनी और केचप को अच्छे से मिक्स कर लिया है, उसके साथ में कटा हुआ गोभी डालेंगे। गोभी को भी अच्छे से चम्मच से मिक्स करेंगे। बढ़िया से चला के इसको मिक्स करना है। अब इस बाउल को साइड करेंगे और एक टमाटर लेंगे। टमाटर को गोल गोल काटना है। जैसे ही कट जाएगा अब इनसे मिलिए, ये है खीरा महासन जी। ये बर्गर के अंदर अपनी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इनके बिना बर्गर बिल्कुल अधूरा है। ये भी कट चुके हैं हमारे। अब इनको फ्राई करना है जो हमने पेटी तैयार की है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको अच्छे से कुक करेंगे। ये 6 से 7 मिनट के अंदर अच्छे से कुक हो जाएंगी और इनको उठा पलट कर दोनों साइड से अच्छे से पकाएंगे। इसकी साइड बदलनी होगी। 3 से 4 मिनट दोनों साइडों को देना होगा। ये हमारी अच्छे से पक चुकी हैं। अब इनको निकाल लेंगे एक बर्तन के अंदर। सभी प्रिपरेशन हमारी हो चुकी है, बन लिए हैं अच्छी क्वालिटी के। इसके अंदर जो हमने मेयोनी और केचप को अच्छे से मिक्स किया था गोभी के साथ में, उसको बन के एक हिस्से पर अच्छे से अप्लाई करेंगे। एक एक चम्मच के करीब लगाएंगे। हमारे पास में 4 बर्गर हैं, चारों पे अच्छे से लग चुका है। इसके ऊपर से डालेंगे गोभी। गोभी को अच्छे से लगाएंगे पूरा बर्गर ताकि कवर हो जाए। उसके बाद में जो हमने प्याज काटी थी, प्याज को लगाएंगे। एक एक करके चारों पर अप्लाई करेंगे। टमाटर हैं, टमाटर को लगाएंगे।
टमाटर और प्याज और गोभी को हमने लगा दिया है। इसके ऊपर से लगाएंगे खीरा। खीरा लगाने के बाद में इसके अंदर एक और इंग्रेडिएंट ऐसा है जिसको लगाने के बाद में हमारा बर्गर पूरा कंप्लीट हो जाएगा, खाने के लिए बिल्कुल रेडी। खीरा लगा दिया है, साथ ही में इसके ऊपर अपनी जो चिकन की पेटी तैयार की थी ब्रेड क्रम्स के साथ में, इसको इसके ऊपर लगाएंगे। चीज़ लगाएंगे। आप चाहो तो चीज़ क्यूब का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप चाहो तो स्लाइस का इस्तेमाल कर सकते हैं। चीज़ स्लाइस लगाने के बाद में इसको अच्छे से मेल्ट करना है। मेरे पास अवन नहीं है इसलिए मैं फायर सिलेंडर का इस्तेमाल करूंगा और इसको हल्की हल्की हीट से उसको मेल्ट करूंगा। चारों को अच्छे से करना है और जो बन का हिस्सा था, एक हिस्सा बचा हुआ था, उसको इसके ऊपर से रखेंगे और फाइनली हमारा बर्गर बिल्कुल बनकर तैयार है। ये देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह, रेडी फॉर ईट। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें प्लीज़, लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।